हेलो गाइस, मैं आपको दोस्त में तरफ का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है स्टॉक मार्केट डिकोडिंग। तो गाइस, आज तारीख है 17 जनवरी 2025 और भी बज रहे हैं दोपहर के 1:30। इस टाइम पे जो स्टॉक मार्केट ट्रेड कर रहा है वो चल रहा है निफ्टी 125 पॉइंट डाउन है, निफ्टी बैंक 830 पॉइंट डाउन है और 48,448 पे ट्रेड कर रहा है। इंडिया विक्स आज लगभग 3% अप है, मिड कैप 100 लगभग फ्लैट जैसा ट्रेड कर रहा है और स्मॉल कैप भी लगभग फ्लैट जैसे ये 30% डाउन है, यानी 0.20%। तो गाइज, आज जो हमने ट्रेड किया वो मैं पहले बता दूं। आज हमने अभी तक तो कोई खास ट्रेड किए नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज, आज हमने बेसिकली दो ट्रेड किए। एक तो हमने SRF शॉर्ट किया है, 19 शेयर्स हमने शॉर्ट किए हैं और जो हमारा शॉर्ट करने का एवरेज है वो है 2602.45। अभी प्राइस चल रहा है 2611 और हमको लॉस हो रहा है इसमें 171.90 का। दूसरा जो हमने ट्रेड किया है वो हमने पोजिशनल ट्रेड किया है। इसमें हमने 5900 का पुट M6 का परचेज किया है, एक लॉट जो 100 का लॉट है। 115 रुपये में हमने परचेज किया था। अभी उसकी जो प्राइस चल रही है 143.70 रुपीज़, 143 रुपीज़ 70 पैसे की इसकी प्राइस चल रही है। इसमें मेरे को ग्रॉस प्रॉफिट जो अभी दिखा रहा है नॉशनल, वो दिखा रहा है 2870 रुपये का गाइस। तो ये ट्रेड मैंने लिया था गाइस, ये ट्रेड मैंने लिया था 10:06 पे लिया था गाइस। तो बेसिकली ये जो मेरा ट्रेड है ये मेरा इंट्राडे ट्रेड नहीं है, ये मेरा कैरी फॉरवर्ड ट्रेड है। इसको मैं कैरी करूँगा क्योंकि 20 तारीख को यानी कि मंडे को M6 के रिज़ल्ट आने वाले हैं और रिज़ल्ट में मैं M6 में बेयरिश प्ले करने वाला हूँ। तो मुझे लगता है ये नीचे जाएगा, फिर भी जो होगा उसको तो 20 तारीख के बाद पता चलेगा। लेकिन ये मेरी पोजीशन कैरी रहेगी तो मैं प्रॉफिट बुक नहीं करूँगा। अगर बहुत ज़्यादा मेरे को 15-20 हज़ार का लॉट अगर प्रॉफिट दिखता है इस लॉट में तो मैं करूँगा, अदरवाइज़ मैं नहीं करूँगा। ठीक है, लॉस भी होगा तो भी मैं खड़ा रहूँगा क्योंकि पोजीशन कैरी फॉरवर्ड की। चलिए गाइस, तो ये तो हो गया हमारी पोजीशन के बारे में। तो गाइस चलिए अब हम लोग करने वाले हैं आज हम लोग करने वाले हैं जॉबिंग। जॉबिंग मतलब कि स्कैल्पिंग। पहले हम लोग जॉबिंग कहते थे, आजकल स्कैल्पिंग बोलने लगे गाइस। तो स्कैल्पिंग जो करने वाले हैं हम लोग, स्कैल्पिंग करेंगे। इसको अपने ऊपर कर लेते हैं। ओके, तो गाइस हम लोग स्कैल्पिंग करने वाले हैं अपने 23,000 के पुट और 23,400 के कॉल में, जिसकी एक्सपायरी है 23 जन की। गाइस, हम लोग इसकी जो एक्सपायरी है वो हम लोग मंथली एक्सपायरी लेंगे क्योंकि इसमें थीटा डिके बहुत फास्ट होता है और हम लोग जॉबिंग करेंगे तो उसमें हमको लॉस हो सकता है, खासतौर पे जब हम लोग आउट ऑफ द मनी ऑप्शन में ट्रेड करते हैं। तो ठीक है, तो हम लोग ऑप्शन लेते हैं निफ्टी और 23,000 का पुट। ओके ओके, सॉरी। ओके गाइस, एक मिनट देख लेते हैं अपने। कुछ प्रॉब्लम आ रही है शायद। ओके, गाइस शायद सिस्टम हमारा हैंग किया है, लेट्स सी। ओके गाइस, कुछ इंटरनेट की प्रॉब्लम लग रही है मेरे एंड पे। जस्ट मिनट, मैं इसको फिक्स करने की कोशिश करता हूँ। ओके, तो गाइस ये 23,000 का पुट है जो कि जैन का है, 30 जैन का। और अभी जो लगा था ये लगा था अपना 23 जैन का। अभी इसके बाद अपने लगा देते हैं
निफ्टी का ही 30 जन का 23,400 का कॉल। कैसा मेरे एंड पे इंटरनेट की थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, जिसकी वजह से सिस्टम स्लो चल रहा है मेरा काफ़ी। ओके गाइस, तो हमने लगा दिया है, हमने 23,400 का कॉल जो कि 30 जनवरी की एक्सपायरी का है हमने स्क्रीन पे लगा लिया है, और 23,000 का पुट जो कि सेम 30 जनवरी की एक्सपायरी का है वो हमने लगा दिया है। तो गाइस देखिए, अभी जो हमने अपने सिस्टम में जो सेट किया है ये 2 मिनट का चार्ट है, 2 मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है, और हमने इसके अंदर मूविंग एवरेज, हमने इसके अंदर EMA लगाया है जो कि 5 कैंडल्स का एक EMA है और एक 20 कैंडल का EMA है। इसके अलावा हमने जो RSI लगाया है, ये RSI हमने 50 के बेंचमार्क पे लगाया हुआ है। तो हम अगर ये 50 से नीचे अगर ये ट्रेड करता है, और जहाँ पे 5 कैंडल का मूविंग एवरेज अगर 20 के नीचे, 20 के मूविंग एवरेज के नीचे काटता है तो वहाँ पे हम सेल करेंगे। और अगर ये 50 के ऊपर जाता है और कैंडल अपर 5 डेज का अगर अपर बैंड पे काटता है तो हम उसको बाय करेंगे, तो हम लोग कॉल बाय करेंगे। ओके गाइस, तो लेट्स स्टार्ट ट्रेडिंग करने के लिए। गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी जो पुट है हम इसको चेक करते हैं कि ये लास्ट, ये 1 मिनट के चार्ट पे अगर हम देखते हैं, 1 मिनट के अगर प्राइस चार्ट पे कि ये क्या मूवमेंट दे रहा है। ओके, तो गाइस अगर आप देखेंगे ये 158, 157, 157, 70 के लो तक गया था, और जो हाई बनाया था ये इसने बनाया था 163.50। यानी कि हायर लो और हायर हाई की तरफ ट्रेड कर रहा है, यानी थोड़ा सा अपवर्ड्स की तरह इसका मूव लग रहा है। तो हम लोग नीचे के प्राइस में इसको बाय करेंगे। 157.25 की प्राइस है, तो 157.25 पे अपने 157.50 पे अपने इसको बाय करेंगे। 157.50 में हम लोग इसको बाय करेंगे। गाइस हमने अपना ऑर्डर प्लेस कर दिया है 157.50 में बाय करने के लिए। देखिए हमारा ये आ चुका है। अभी हम इसको सेल करने के लिए डालेंगे 159.95 में। 159.95 में हमने इसको सेल करने के लिए डाल दिया। गाइस मूवमेंट बहुत फास्ट होता है, जैसा कि हमने देखा था अभी 160 रुपये के ऊपर का इसका अंदर मूवमेंट गया था, लेकिन हमने ऑर्डर डाला, जो ऑर्डर डालने में हमको लेट हो गई, जिसकी वजह से हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ, बट इट्स ओके। गाइस देखिए हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया है, हमारे दोनों ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गए हैं। मैं आपको शो कर देता हूँ। देखिए 157 में हमने 157.50 में इसको बाय किया था, और 159, ये आप हमारा कल्सर देख सकते हैं, 157.50 में हमने बाय किया था और 159.95 में हमने इसको सेल कर दिया। जो टाइम था गाइस वो भी आप देख सकते हैं, मैं आपको टाइम दिखाता हूँ, ऑर्डर का टाइम। गाइस देखिए ऑर्डर एंट्री टाइम देखिए 1:38 पे हमने इसको बाय किया था, और 1:38 पे हमने इसको सेल कर दिया। तो इसको सेव कर देते हैं। ओके, तो गाइस जैसा कि आप देखिए एक ऑर्डर हमारा एग्जीक्यूट हो गया। सेकंड ऑर्डर हम इसको वापस बाय करेंगे 157.10 में। तो गाइस 157.10 में हमने इसको बाय करने के लिए प्लेस किया ऑर्डर अपना। हम जो भी ऑर्डर करेंगे वो बाय करके ही करेंगे, क्योंकि निफ्टी में जो मूव है वो बहुत वायलेंट मूव हो रहा है। तो हो सकता है कि
अगर हम शॉर्ट कर दें और पोजीशन हमारे हाथ से निकल जाए तो वो हमारे लिए रिस्की हो जाएगा थोड़ा सा। इसी या तो हम पुट बाय करेंगे या तो हम कॉल बाय करेंगे, कोशिश हमारी एटलीस्ट ये रहेगी। गाइस आप देख सकते हैं कि निफ्टी नीचे जा रही है, जिसकी वजह से पुट की वैल्यू बढ़ती जा रही है। ये देखिए गाइस 169 कैसे प्राइस हो गया। अब हम इसका ऑर्डर डिलीट कर देंगे गाइस। हमने ऑर्डर डिलीट कर दिया है जो पेंडिंग ऑर्डर था, और इसकी जगह अभी हम इसको बाय करेंगे 170 रुपीज़ में। हम अभी बाय करेंगे कॉल 170। गाइस हमने 170 में ऑर्डर प्लेस कर दिया है। जो हमने ऑर्डर प्लेस किया है वो 23,400 का कॉल है। गाइस ये बड़ी कैंडल बना सकता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इस वजह से हम इसका जो कॉल है इसको हम कर देते हैं 166। हमने ऑर्डर अपना मॉडिफाई कर दिया है और हमने 166 का कर दिया है गाइस, जो बाय की प्राइस है। आप देख सकते हैं 166 हमने कर दिया है। 25 की क्वांटिटी है, जो भी ये सीरीज का है वो 25 का ही है। हमने उसको कर दिया 166 में बाय करने के लिए डाल दिया गाइस। हालांकि ये ऊपर चला गया वापस। गाइस जब हम जॉबिंग करते हैं तो ट्रेड बनाने के लिए पेशेंस होना बहुत ज़रूरी है। हम ज़बरदस्ती ट्रेड नहीं बना सकते हैं, इसलिए ट्रेड बनाते वक्त एक चीज़ ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि हम जो भी ट्रेड बना रहे हैं उसमें हमारा पेशेंस मेंटेन रहे। निफ्टी लगातार तोड़ते जा रहा है, 23,000 के बहुत करीब है निफ्टी। 23,166 निफ्टी चल रहा है। अगर 23,000 निफ्टी तोड़ेगा तो नीचे में 22,000 तक की भी जगह ओपन हो जाएगी। और गाइस अभी कुछ बैंकिंग में प्रॉब्लम चल रही है, जैसा कि आपको मीडिया रिपोर्ट्स में भी सुनने को ज़रूर मिल रहा होगा कि लिक्विडिटी क्रंच चल रही है गाइस थोड़ी सी हमारे बैंकों में। गाइस जिस तरीके से एफआईएस माल बेच रहे हैं और माल बेच करके डॉलर लेकर के जा रहे हैं और हमारा डॉलर रिजर्व कम होता जा रहा है, ये आरबीआई के लिए बड़ी टेंशन वाली बात है। क्योंकि आरबीआई फ्री फ्लोट करके रुपीज़ को मेंटेन भी नहीं कर सकती, क्योंकि ऐसा करने से हमारे डॉलर रिजर्व लगातार कम होते जाते हैं। तो गाइस देखिए जो पुट था 23,400 का कॉल था वो वापस बढ़ गया। हमें इसको डिलीट करना पड़ेगा वापस। और अभी वापस हमको पुट परचेस करने के लिए डालना है 157 में। 157 में हमने पुट परचेस करने के लिए 157 में हमने पुट परचेस करने के लिए गाइस हमने 157 में वापस पुट परचेस करने के लिए ऑर्डर प्लेस कर दिया है, जो कि मेरे को लगता है बड़ी आसानी। गाइस हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया 157 वाला। देखिए ये ऑर्डर हमारा एग्जीक्यूट हो गया है और इसको अभी हम बेचने के लिए डाल देंगे 162 में। 162 में हमने बेचने के लिए डाल दिया गाइस 162 में। गाइस 161 को ब्रेक नहीं कर पा रहा है, इसलिए हम इसको 161 कर देंगे 160.95। ओके गाइस हमारा 162 में ही सेल हो गया। आप देख सकते हैं कितना वाइल्ड मूवमेंट होता है ऑप्शन के अंदर। हमारे दो ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गए गाइस। दोनों ऑर्डर देखिए, फर्स्ट ऑर्डर जो हमने परचेस किया था वो हमने 157.50 में परचेस किया था, 159.95 में सेल हो गया था। 157 में हमने दूसरा ऑर्डर परचेस किया था और 162 में वो सेल हो गया। तो गाइस ये मैं आपको टाइम भी दिखा देता हूँ। देखिए गाइस देखिए पहला ऑर्डर जो हमारा परचेज हुआ था, ओके हम इसको टाइम वाइज कर देते हैं। ओके पहला ऑर्डर जो हमारा परचेज हुआ था वो 138.25 में
परचेज हुआ था और वो जो सेल हुआ था 139 में सेल हुआ था, यानी कि लगभग 35 सेकंड तक का वो ऑर्डर चला था। जो सेकंड ऑर्डर था वो हमारा चला लगभग 50 सेकंड तक का। आप देख सकते हैं 1:43 और 58 सेकंड में हमने परचेस किया था, 1:44 और 46 सेकंड में हमने परचेस किया। गाइज हम आपको डिस्क्लेमर देना चाहते हैं कि जो भी हम ट्रेड कर रहे हैं ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। हमारे ट्रेड को देख करके किसी भी तरह का ट्रेड नहीं बनाए। अगर आपको कोई भी ट्रेड करना है या कोई भी इन्वेस्टमेंट करना है तो किसी सेबी रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर की सलाह जरूर लें और खुद भी ट्रेड करें। जो हम जॉबिंग कर रहे हैं ये सिर्फ एक एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए कर रहे हैं और इसमें हमको लॉस भी होता है, हमको प्रॉफिट भी होता है और बहुत बार हमको ह्यूज लॉस होता है। तो गाइस प्लीज़ हमारे ट्रेड को देख करके किसी भी तरह का ट्रेड मत बनाएगा। हम सेबी रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर नहीं है, तो इसलिए हमारे किसी भी ट्रेड को करने का हमको कोई भी तरह की आपको एडवाइस देने की कोई अथॉरिटी नहीं है, ना ही हम किसी तरह का कोई आपको एडवाइस देते हैं। हम जो भी ट्रेड कर रहे हैं हमारे ट्रेड को एक एजुकेशनल पर्पस के हिसाब से खाली लीजिए, एंटरटेनमेंट पर्पस के हिसाब से लीजिए और इसको देख करके किसी भी तरह का कोई भी ट्रेड ना बनाएगा इस प्लीज़। तो गाइस अभी देख सकते हैं कि 23,000 का जो पुट है वो 161.40 पे हो चुका है। गाइस जैसा कि आप ये देख रहे हैं लाइन पे ही चल रहा है, मतलब मार्केट एक रेंज बाउंड पे ही चल रहा है। हम कॉल और पुट दोनों पे ट्रेड कर रहे हैं क्योंकि हम स्कैल्पिंग कर रहे हैं, इसलिए हमारा साइडवेज मार्केट का भी मूव चल रहा है। इस वजह से हम एक साइडवेज हिसाब से ही जॉबिंग कर रहे हैं। अगर किसी भी तरह से कोई बड़ा ट्रेड आता है और हमारा कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट मतलब अनफेवर में जाता है तो हम 5 पॉइंट से ज़्यादा का लॉस नहीं लेंगे, हम अपनी पोजीशन को स्क्वायर कर लेंगे किसी भी ऑप्शन की पोजीशन में निफ्टी के। और एक टाइम पे हम एक पोजीशन ही ओपन रखेंगे, एक पोजीशन स्क्वायर होने के बाद ही हम दूसरी पोजीशन क्रिएट करेंगे गाइस। जो हमारे डिसिप्लिन है और जो हमारे रूल है हम उन रूल को मेंटेन करते हुए ही ट्रेड करेंगे गाइस। तो कभी भी आप जॉबिंग करते हैं या फिर स्कैल्पिंग करते हैं तो आप अपने को एक चीज़ ध्यान रखिए कि ये रूल बेस होनी चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि आपको कितना लॉस लेना है। लॉस हैज़ टू बी डिसाइड। प्रॉफिट भले ही अनलिमिटेड आप कर लो, लेकिन लॉस जो होता है लॉस आपका डिसाइडेड होना चाहिए कि आप इससे ज़्यादा लॉस नहीं लोगे आज की तारीख में। गाइस देख सकते हैं कि ये वापस यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है, मेरे को लग रहा है कि ऊपर की साइड तोड़ सकता है, तो हम एक कॉल लेंगे। तो गाइस हम 182 में एक कॉल परचेस करेंगे। $182 में हमने एक कॉल परचेस करने के लिए प्लेस कर दिया गाइस। तो गाइस हमने 182 में एक ऑर्डर प्लेस कर दिया है कॉल परचेस करने के लिए। ये जैसे हमारा कॉल एग्जीक्यूट होता है तो फिर हम आपको बताते हैं। ये आप देख सकते हैं हमारा ऑर्डर जो है ये मैंने ओपन किया है, आप देख सकते हैं 182 में प्राइस बाय करने के लिए निफ्टी 25 दिन का 23,400 का कॉल 182 में हमने बाय करने के लिए डाला है। अभी हमारा ऑर्डर पेंडिंग में एग्जीक्यूट हो गया गाइस, हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया और देखिए भाव 181 भी हो गया अभी। तो गाइस हम इसको सेल करने के लिए वापस डालेंगे 186 में। 186 में हमने सेल करने के लिए डाल दिया है। गाइस देखते हैं कि हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो पाता है कि नहीं 186 वाला। अब ये देख सकते हैं हमने पेंडिंग में डाला हुआ है। अभी प्राइस चल रहा है 182.05, 182.15, 181.60, 182.45। गाइस आप ऑर्डर देख सकते हैं 183.90 और 184 का प्राइस अभी चल रहा है। 183, 183.50 का प्राइस चल रहा है। 183.60 का प्राइस चल रहा है। 183.55 का प्राइस चल रहा है गाइस। वापस 181 का प्राइस हो गया गाइस, नीचे की तरफ मूव आ रहा है। 176 हो गया गाइस। हम इसको बुक कर लेंगे लॉस में। 181 हमने डाल दिया है ऑर्डर प्लेस करने के लिए। गाइस ये हमारा स्क्वायर हो गया 181 में। इस सौदे में हमने लॉस बुक किया है गाइस। हमने लॉस इसलिए बुक किया क्योंकि ये नीचे की तरफ जा रहा था। हालांकि मोमेंटम ये पॉजिटिव का बना था, लेकिन हम रिस्क नहीं ले सकते। अगर हम जॉबिंग कर रहे हैं तो हमें अपने ऑर्डर को जल्दी से जल्दी स्क्वायर करना होगा। हमारा पर्टिकुलर टाइम के अंदर हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होता तो हम स्क्वायर करेंगे क्योंकि ये नीचे की साइड भी जा सकता है। गाइस आप देख सकते हैं कि हमारा ऑर्डर
एग्जीक्यूट होने के बाद भी ऊपर जा रहा था, मतलब कि ऊपर जा रहा था, लेकिन हमें को ये नहीं देखना था कि ऑर्डर हमारा क्या होगा, क्योंकि हम स्पेकुलेशन नहीं कर रहे हैं, हम जॉबिंग कर रहे हैं। और जॉबिंग के अंदर हम प्रोफेशनल वे में ही हम जॉबिंग करेंगे तो ही सर्वाइव करेंगे। गाइस देखिए हमारा भाव 86 भी आ चुका है, लेकिन हमने वो जो ऑर्डर था हमने लॉस में बुक कर लिया। बट इसकी कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमने लॉस में बुक कर लिया, क्योंकि आप एक बिजनेस की तरह डिसिप्लिन मेंटेन करके ट्रेड करेंगे तो ही आप सर्वाइव कर पाएंगे गाइस। तो गाइस आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही था। फिलहाल अभी के जो बात का वीडियो रहेगा वो मैं आपको बताऊंगा शाम को। अगर कुछ और ट्रेड रहेगा तो मैं डेफिनेटली वीडियो बना करके दिखाऊंगा। साथ साथ में मैं जो बिल जनरेट होगा वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा गाइस कि हमारा जो बिल जनरेट हुआ है ये खाली एजुकेशन पर्पज़ के लिए था। इसको देख करके किसी भी तरह का कोई ट्रेड या व्यू ना बनाए गाइस। और कभी भी स्टॉक मार्केट में ट्रेड करें उससे पहले सीखने की कोशिश जरूर करें गाइस, क्योंकि स्टॉक मार्केट में जब आप ट्रेड करते हैं तो आपकी कैपिटल रिस्क भी होती है और आप अपने पैसे का सबसे अच्छा ख्याल रख सकते हैं। इसलिए अपने पैसे का ख्याल रखिए और किसी भी बात में नहीं आए या किसी भी गारंटी रिटर्न अगर कोई आपको वादा करे तो उसकी बातों में ना आए गाइस। थैंक यू। अभी के वीडियो में इतना ही था गाइस। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन दबाइए ताकि आपको इस तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और साथ ही साथ अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिए ताकि हमको मोटिवेशन मिले और हमें इस तरह के कंटेंट और बनाने में एक आगे और हम मोटिवेट हो सकें। थैंक यू।